चिड़िया के बारे में बता रही हूँ। 5 चिड़िया एक डाल पर बैठी हुई है। इसके बारे में मैं जैसे जैसे बोलूँगा वैसे वैसे आप लोग ही बोलिएगा, जिसके द्वारा आप लोगों को गिनती में गिनना आ जाएगा। बच्चों, एक डाल पर कितनी चिड़िया बैठी थी? कितनी चिड़िया बैठी थी? 5 छोटी चिड़िया। 5 छोटी चिड़िया कर रही थी नाच। एक चिड़िया उड़ गई, बाकी बची 4। बाकी बची 4। 4 छोटी चिड़िया। 4 छोटी चिड़िया बजा रही थी बीन। बजा रही थी बीन। एक चिड़िया उड़ गई,